दोस्तों कल रात मेरे बगीचे में एक चिड़िया का अंडा गिरा था तो मैंने इसे अपने घर लाया। दोस्तों मुझे पता नहीं था कि ये किस पक्षी का अंडा है। इस अंडे से एक छोटा सा बच्चा निकला है तो मैंने सोचा क्यों ना इसे देखा जाए कि यह किस पक्षी का बच्चा है। तो दोस्तों देखते हैं कि यह अंडा कितने दिनों में बड़ा हो जाता है। गाइज इस बच्चे का आज 10वां दिन है लेकिन इसकी आंखें अभी तक नहीं खुली है। गाइज अब इस अंडे में थोड़ी सी वृद्धि हुई है और इसकी आंखें भी खुल चुकी है। ये पक्षी लगभग 20 दिनों की हो गई है और ये लगभग तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों चलिए देखते हैं कि ये कौन सा पक्षी का बच्चा है। लेकिन इसे देखने से पहले अगर आप भी पशु पक्षियों से ज्यादा प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दोगे। दोस्तों मुझे भी पता नहीं है कि यह किस पक्षी का बच्चा है लेकिन अगर आपको पता हो तो जरूर कमेंट करना।